जाता है? दोनों में बस छोड़ दो। सीधी करें, दो लिगामेंट जितना सीधा होता है बस बैंड करें, फिर बैंड करें, ज़्यादा बैंड करें, बैंड करें, नहीं बैंड करें, ढीला थोड़ा सा ढीला छोड़, बस अब ढीला छोड़, ढीला छोड़। चेक करें अभी, सीधा कर, ठीक हो गया? सीधा करें, बैंड करें, सीधा करें, बैंड करें, लूज छोड़, चेक करें, चलें थोड़ा सा वॉक करें, चेक करें, ठीक हो गया? बिल्कुल ठीक है? नहीं अभी वो बैठ के चेक करें, बैठें नीचे बैठा ना जी, तब उठें, पहले की नस्बत कितना बेहतर, अब ठीक हो गया? तो इंशाल्लाह ठीक होगा। चल आ जाओ। गर्दन को ढीला छोड़ दें, ये पीछे जुड़ा छुड़ा नहीं बनाना है, ठीक है? ढीला छोड़े, गर्दन को ढीला छोड़े बोलेंगे। अभी उठेंगे, साइड करवट पे होके उठें, बैठेंगे, गर्दन ऊपर नीचे करके देखें आप, खिंचाव खत्म हुआ है गर्दन का, ठीक हो गया अभी? चलें इधर है दर्द, इधर है, इधर है, बाजू दोनों पीछे करें, पीछे दोनों बाजू, गर्दन सीधी रखें, किस जगह पे है? ये इधर जाता है दर्द, इधर बीच में, सांस अंदर लें, लंबा सांस अंदर लें, बाहर निकालें, एक सांस अंदर लें, बाहर निकालें, अभी सांस अंदर लें, बाहर निकालें, फिर सांस अंदर लें, बाहर निकालें। चलो अभी साइड करवट में होके उठें, जो साइड करवट में मुड़े हैं ऐसे बैठे आप, चलें, उठें अभी, बैठें, अभी चेक करें, बैठे आप, थोड़ा यूँ वॉक करें, चेक करें, अभी है दर्द, चेक करो, ठीक हो गया? ये दर्द है, इधर ही है, टांग को ढीला छोड़ने, बिल्कुल ढीला छोड़ने का, ढीला छोड़ने, पीछे जाने दें, जैसे थोड़ा सा आगे करें, पीछे जाने दें, खुद ना लेके जाए, ढीला छोड़ दें बस। अभी इस करवट में साइड चेंज कर, थोड़ा सा आगे पीछे ले जाएं, डाउन नीचे डाउन, पीछे नहीं सीधी रखें, ऐसे, अब इसको मोड़ें, ढीला छोड़ दें, अंदर को पीछे जाने दें। अभी उठें, साइड करवट को हाथ के जोर पे उठें, चलें, थोड़ा चल के देखें, चेक करें कैसा महसूस हो रहा है। पहले की निस्बत कुछ बेहतर लग रहा है, नहीं आ रही अभी समझ, कोई बात नहीं, अभी थोड़ा वॉक करें, 2-3 चक्कर लगाएं, गर्दन सीधी रखें, ऊपर गर्दन में तो मसला नहीं है, एकदम से सुनो, ऊपर नहीं सिर्फ ये नीचे का मसला है। ठीक। तो
ज़्यादा किसी किसी टाइम इस तरह से लगता है कि जिस तरह वो बीच में हड्डी ज़्यादा चुभ जाती है, ये ऐसे हो रहा है किसी किसी टाइम आते हैं। आप जरा यूं नीचे की तरफ पाँव को जो जरा टच करने की कोशिश करें, हल्का सा इस तरफ आ जाए, इधर आ जाए, यहाँ पे आप इस जरा- तरह आगे हाँ, बिल्कुल धोया नहीं जाता है। इधर मुंह करें, आप जरा नीचे की तरफ झुकने की कोशिश करें आहिस्ता सा, जितना इजी जा सकते हैं। बस सीधे हो जाए, ऊपर आए, फिर जाएं जरा हल्का सा, जितना आसानी से जा सकते हैं। बस सीधे हो जाए, आप चेक करें, आप देखें, आप कुछ बेहतर लग रहा है, पहले से बेहतर हुआ, कितना बेहतर हो अभी ज़रूरत नहीं। नहीं है, खत्म हो गई। अल्लाह बचाए। अभी ये ट्रीटमेंट में आपको टाइम लगता है, ठीक है। स्नान में भी जाता था नहीं सर, सिर्फ मसले एक ही जगह पे, कोई ऑपरेशन तो नहीं करवाया? नहीं करवाया? करवाया शावर रोड के सब ठीक है, तो फिर क्यों दर्द हो? वजन वाला काम करते हो? क्या काम है? चले आए, लेटे हैं। इधर आ जाओ। किस साइड पे जा रहे हैं? ये ठीक है, लेटे, साइड करवट को के लेटे, सारे इधर करें, बैटन है। साइड करवट को के लेटे, बैठ जाओ। नहीं, साइड करो, ऐसे थोड़ा सा आगे हो जाए, और आगे हो जाए, ऐसे बस रिलैक्स होने जैसा, कंधे को पीछे ले जाए, आप बैठे, सीधा करें, पीछे जाने नहीं, आप कमर से ऐसे, इधर है दार, ठीक है, छोड़ा, साइड चेंज करें, थोड़ा सा आगे हो जाए, यहाँ से आगे हो जाए थोड़ा सा, बस काम में बस इधर, नीचे ऊपर पीछे मत जाओ, आगे हो जाओ, इस कंधे को पीछे जाने में आराम से, थोड़ा सा यहाँ से आगे, साइड करवट जो होते हैं, हाँ उठ जाए, इधर टांगे नीचे करें, ऐसे चले हम यहाँ भी तरह चले, चल के देखें, अभी चेक करें, फर्क है, पहले से ठीक है, कितना बेहतर लग रहा है? अभी ये नीचे जरा हल्का सा नीचे होने दें। अभी नीचे जरा पाँव को टच करने की कोशिश करें, आहिस्ता से आहिस्ता जाएं, ऐसे बस उठ जाएं वापस, फिर जाएं, आराम से जाएं, स्पीड से नहीं, बिल्कुल आराम से, फिर जाएं नीचे, पाँव को हाथ लगाने की कोशिश करें, बस अब देखें, ठीक है, खुश, चलो अल्लाह बेहतर करेगा। अब जाके कम से कम 2 घंटे आपने सीधा लेटना, थोड़ा सा आगे, हाँ। गर्दन में भी, ये घुटनों में भी दर्द होता है, दो मिनट आ रहा हूँ। कानों की ऊपर पीछे की तरफ खींच
थोड़ा चेक करें। बेहतर लग रहा है? इस तरह के ये अभी आप एक बार अभी हम थोड़ा सा ज़रा वॉक करें, 1-2 मिनट में भी क्लियर हो। नीचे पाँव को टच करने की कोशिश करें ज़रा। ठीक है, ठीक है, बस ठीक है। आज दोबारा लेट साइड में बढ़, थोड़ा सा आगे हो, हेड को नीचे रखें, रिलैक्स, पीछे जाने दें, कंधे को पीछे जाने दें। साइड चेंज, आगे और आगे, सीधा रखें, साइड करवट का होना है, थोड़ा आगे, ठीक है, यहाँ से और आगे हैं, पीछे जाएं। बस बढ़ें, अभी चेक करें। हल्का सा है, पहले की निस्बत कितना बेहतर लग रहा है आपको? कितना ही बेहतर लग रहा है? अभी एक और राउंड में आपको रिपेयर जी, आप कितना पसंद है? आप कपिंग वगैरह भी करते हैं कि नहीं? कभी को नहीं, जस्ट हमारा रीसेट का काम है। इसकी होती है एडजस्टमेंट है, इसको कोई इलाज नहीं। अभी बेहतर है? चलिए, अल्लाह बेहतर।